मैम मुझे एक बात बताओ, लाइटनिंग यानी बिजली को लंबी बिल्डिंग टॉल बिल्डिंग्स पे ही क्रश क्यों होता है? अरे बेटा, क्रश नहीं, साइंस है। देखो, लाइटनिंग शॉर्टेस्ट सबसे कम से कम पाथ से ग्राउंड तक पहुंचती है, और जो टॉलेस्ट बिल्डिंग्स होती है वो सबसे इजी टारगेट होती है क्योंकि वो लंबी होती है। ओह, मतलब लाइटनिंग शॉर्टकट मास्टर है। हाँ, और टॉलेस्ट बिल्डिंग्स इसका फेवरेट शॉर्टकट है।